देखो भैया, दोस्ती यारी एक तरफ, दुकानदारी एक तरफ, रिश्तेदारी एक तरफ और उधारी एक तरफ। ना तो हमें कोई मुफ्त में देता है, ना हम आपको दे पाएंगे। निशुल्क सेवाएं तत्काल प्रभाव से बंद कर दी गई हैं। जहां भी आपको निशुल्क या उधार मिलता हो, आप जाने के लिए स्वतंत्र हैं। हमारी तरफ से कोई बाध्य नहीं है। बड़े सालों तक संघर्ष करने के बाद व्यवसाय का रिस्क लेना पड़ता है। तुम तो उधार लेकर चले जाते हो महाराज, पर हमें सामने वाले को देना पड़ता है। राम राम।